Morning to all. Sorry, good afternoon. Sorry, 5 minutes late, but there is a network issue. कल हम मैथिसन एंड स्टाल एक्सपेरिमेंट पढ़ रहे थे, तो वो बीच में ही क्लास खत्म हो गया था, ठीक है? तो उसी एक्सपेरिमेंट को थोड़ा पार्ट बचा है, हम कवर करेंगे, फिर एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट को जाएंगे। कल हमने जो भी पढ़ा, मैं बस डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन कर रहा हूँ। This is DNA, which is made up of N15. I hope it's visible. Is it visible to all? Reply me once. Yes, sir, visible. Okay. Then remember. Both the stacks of the bacteria E. coli labeled with N15. And जब centrifuge किया गया, centrifuged using cesium chloride, तो क्या हुआ? This is the test tube. It consists of cesium chloride. The density of that cesium chloride goes on increasing from top to bottom. And when this DNA is a centrifuge, band was found at the bottom. So DNA band found at the bottom. Because both the DNA strands are heavy. Then it's allowed to multiply there is a time of 20 minutes. Now, but the culture media is normal. Multiply in N14 medium. N14 medium mein, in the form of NH4Cl. Phir two DNA strands bane, two daughter DNA strands. Remember, one is old one. And another one is new one. So it's the second one. This one is N15, but this one is N14. This one is N14. This one is N15. Then again, centrifuge किया गया, by using cesium chloride, now this time the band is found between the test. DNA band found in the middle of the test tube. GT लिख रहा हूँ. Hope that is what I am writing. That side it's ready. One second. I hope it's clear. यहाँ तक हमने पढ़ा था. Am I right? यहां तक हमने पढ़ा था. Am I right or wrong? Are you there? Are you there? यहां तक हमने पढ़ा था. Now multiplication requires 20 minutes. Multiply in N14 medium. This is N15.
टी, टू डॉट स्टैक्स ऑफ फॉर्म, वन ओल्ड वन एंड वन न्यू वन. नाउ दिस टाइप ऑफ रेप्लिकेशन इज सेमी कंजर्वेटिव. This is semi-conservative replication. Now again it is allowed to multiply. फिर से एक बार multiply करने को दिया गया. I'm moving the my screen this side. ठीक है. Hope it's visible. फिर से एक बार multiply करने को दिया गया. जब जब मल्टीप्लाई हुआ दिस एंड सेपरेटेड हियर, दिस एंड सेपरेटेड हियर, दिस एंड सेपरेटेड हियर एंड दिस एंड सेपरेटेड हियर. अब इसके सामने एक एक नया स्टैंड बनेगा. सो इन फ्रंट ऑफ दिस इज न्यू स्टैंड इज फॉर्म, इन फ्रंट ऑफ दिस न्यू स्टैंड इज फॉर्म, इन फ्रंट ऑफ दिस न्यू स्टैंड इज फॉर्म, in front of this new strand is formed. So now, see, this is N15, this is N14. Again, N14 medium में ही कल्चर किया गया है. ठीक है. This is N14, this is N14. This is N14, this is N14, this is N14, and this is N15. Now see, when they centrifuged it, जब इसको उन्होंने centrifuge किया, using calcium chloride density gradient. कहां बैंड्स आए होंगे? रिप्लाई में बैंड्स कहां कहां आए होंगे? व्हेन दे सेंट्रीफ्यूज्ड इट बाय यूजिंग एन सीसीएम क्लोराइड, बैंड्स कहां कहां मिलेंगे उनको? मिडल एंड टॉप में मिलेंगे, है ना? क्यों? बिकॉज दीज टू आर कंप्लीटली लाइक. This is medium, medium way, and this is also medium way. क्योंकि one is 1050, one is 1040. These two are about 1040. This is 1050, 1040. तो उनको band मिला ऊपर और middle way. No bands were found in the bottom. Now the top band is 1040. And here it is medium wave because one is 40, one is 50. So by this experiment, they proved DNA replication is semi-conservative. Remember, so this is Methuselah and Stahl experiment which proves DNA replication is semi-conservative. अगर कुछ doubts है तो पूछिए. If there's any doubt, let me know. If there is any doubt, let me know. Conservative में पूरा old ही होता है, लेकिन conservative replication कभी नहीं होता. Replication is always semi-conservative. Conserve मतलब एक old और एक नया नहीं होगा, सब old ही रहेगा, लेकिन ऐसा replication नहीं होता. If there is any problem, let me know जल्दी से. और कुछ? Any doubts? Any doubts? So remember, here, understand, this part is very important. Here only you can do and DNA replication is semi-conservative.
यहाँ पर ही शुरू कर दोगे आप, तो बस उन्होंने एक्सपेरिमेंट आगे बढ़ाया था, इसलिए बढ़ाना पड़ा, जैसे वरना यही सेमीकंडक्टर में वेरिफिकेशन हो जाता है। रिमेंबर दोनों N15 स्टैंड्स हैं, सेंट्रीफ्यूज किया तो ये नीचे मिला, तो सीरीज हैवी, एक हैवी एक लाइट है, इसीलिए मैंने बीच में मिला, यहाँ दो लाइन है, दो मीडियम लेंथ है, इसीलिए ऊपर मतलब लाइट वे, बीच में मतलब मीडियम वे, अगर हैवी वे होगा तो डीएनए नीचे मिलता। दिस इज मेटल स्ट्रक्चर एक्सपेरिमेंट। एनीबडी एल्स हैव एनी डाउट्स? Anybody else have any doubts? No doubts. Now we go a very important concept of this topic, that is replication of DNA. ये आपको 5 marks को PU board में पूछा जाएगा। This will be asked for 5 marks in PU board examination. ठीक है? So next step, replication of DNA. What is replication of DNA? Achha, one more. This is a very important 5 mark question. Bahut hi important 5 mark question hai. Theek hai? What is replication of DNA? Remember, synthesis of two identical daughter strands from one old parent cell. What is the replication? Synthesis of two identical daughter DNA strands or molecules from one parental DNA strand. It's called as replication of DNA. अब हमें दूसरा ये भी मालूम है, replication of DNA is a semi-conservative. Replication is semi-conservative. Replication is semi-conservative. अब क्यों सेमी कंजर्वेटिव है? क्योंकि डॉटर डीएनए स्ट्रैंड में एक ओल्ड स्ट्रैंड होगा और एक न्यू स्ट्रैंड होगा, बिकॉज डॉटर डीएनए कंसिस्ट वन ओल्ड पेरेंटल डीएनए parental DNA strand and one newly synthesized strand. ये already तुमने पढ़ा है, कुछ doubts है तो पूछिए। Is there any doubt to understand? ये दोनों definition I hope दोनों clear है, दोनों क्लियर है, नो डाउट्स। अब थोड़ा ध्यान देना, थर्ड पॉइंट, ये जो डीएनए रेप्लिकेशन है ये बाय डायरेक्शनल है। रेप्लिकेशन
इज बाय डायरेक्शन रेप्लिकेशन बाय डायरेक्शनल है क्योंकि ये दोनों डायरेक्शन में होता है दिस साइड एंड दिस साइड तो रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस इन बोथ द डायरेक्शन फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल देखो ये है प्रोकैरियोट का डीएनए एक डीएनए है इस डीएनए से मुझे नया डॉटर डीएनए स्ट्रैंड बनाना है फॉर एग्जांपल समझो रेप्लिकेशन यहां से स्टार्ट हुआ रेप्लिकेशन स्टार्ट हुआ है हम आगे पढ़ेंगे इसको डिटेल में ये जो रेप्लिकेशन है इस डायरेक्शन में भी होगा और इस डायरेक्शन में भी होगा सो रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस इन दिस डायरेक्शन एज वेल एज इन दिस डायरेक्शन दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड एज बाई डायरेक्शनल रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए और एक वर्ड यूज होता है रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए इज अ सेमी डिसकंटीन्यूअस रेप्लिकेशन इज डिसकॉन्टिन्यूअस मैं आगे बढ़ाता हूं तो दो पॉइंट यहां क्लियर हो गए रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए इज सेमी कंजर्वेटिव ये क्लियर हो गया रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए इज बाय डायरेक्शनल ये क्लियर हुआ बस एक पॉइंट क्लियर करना है रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए इज सेमी डिसकॉन्टिन्यूअस जैसे जैसे कंसेप्ट आगे जाएगा वो भी डाउट मैं क्लियर कर दूंगा अगर कुछ डाउट्स है तो क्लियरिफाई जल्दी से कुछ डाउट है तो क्लियर कीजिए नो नो ठीक है लेट्स सी पर्टिकुलर पॉइंट At a specific point, or a region, and it is called as polarized point. Polarized, or it is also called as origin of replication. Origin of replication. Remember, replication जहां से start होता है उसको क्या बोलेंगे ओराइसाइट या फिर ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन अभी जो ओराइसाइट है रिमेंबर प्रोकैरियोट्स में अलग है यूकैरियोट्स में अलग है इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स सिर्फ एक ही ओवर साइट है यानी रेप्लिकेशन सिर्फ एक ही पॉइंट से स्टार्ट होता है लेकिन इन केस ऑफ यू कैरियोट्स मेनी ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन बहुत ज्यादा है There are many origin of replication. Push down set to clear the If there is any problem, let me know. Push down set to clear the Now, broken
यूनिट्स में देयर इज ओनली वन ओराइड, देयरफॉर द ओराइड नाम है फॉर्म। ऑलरेडी आज नीट लेवल क्वेश्चन, तो क्या बोलते हैं रेप्लिकॉन, ये जहां पर ऐसा डीएनए जहां पर सिर्फ एक ओराइसाइट है इज कॉल्ड एज रेप्लिकॉन। ठीक है, नाउ क्लियर। इट ऑलवेज टेक्स प्लेस इन 5 3 prime डायरेक्शन। रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस इन 5 prime to 3 prime डायरेक्शन। रेप्लिकेशन हमेशा 5 prime 3 prime डायरेक्शन में होता है। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रूल, रिमेंबर। बाय एडिंग न्यूक्लियोटाइड्स टू 3 prime OH2, तो रेप्लिकेशन कैसे होता है 5 prime 3 prime में डायरेक्शन होता है। कैसे? बाय एडिंग न्यूक्लियोटाइड्स नया स्ट्रैंड सिंथेसाइज होता है। तो नया न्यूक्लियोटाइड ऐड कहां पर हो रहा है 3 prime OH ग्रुप, which is free 3 prime OH ग्रुप। ये रूल आपको हमेशा याद रखना है। नाउ वन मोर, replication uses complementary base pairing rule on such use of the replication complementary base pairing rule, that is A always pairs with T, G always pairs with C. A pairs with the 2 hydrogen bond, G pairs with T, 3 hydrogen bond. यही rule follow करता है, कुछ doubt है तो clear कर दो जल्दी से। कुछ doubts है तो please clarify. रीडिंग योर टेक्स्ट मैसेज ठीक से पढ़ो, समझ में आना चाहिए। इसका मैंने वीडियो नीट लेवल पर यूट्यूब चैनल पर डाला है, आप वहां से नीट कंसेप्ट वहां से देख सकते हो। फ्री ऑफ कॉस्ट है, राइट? कुछ नहीं है, रूल बोलकर लिखा है। क्लियर है? क्लियर? उज्मा नो डाउट्स, ठीक है। एनीबडी एल्स, और किसी को कुछ डाउट्स है तो पूछिए। इफ देयर इज एनी डाउट लेट मी नो। Yes, Kusuma, no doubt. Noor Fatima. Sir. Next, steps of replication. Steps of replication. Steps of replication. Basically, there are 5 steps. There are 5 steps in the replication. First one is
अनवाइंडिंग ऑफ पेरेंटल डीएनए स्ट्रैंड, पेरेंटल डीएनए स्ट्रैंड को अलग करना। दूसरा प्राइमर फॉर्मेशन, दूसरा है प्राइमर फॉर्मेशन, तीसरा है इलॉन्गेशन, चौथा है सिंथेसिस ऑफ लीडिंग एंड स्ट्रैंड, सिंथेसिस ऑफ लीडिंग एंड लैगिंग स्ट्रैंड, एंड लास्ट वन इज जॉइनिंग ऑफ फोकल साकी फ्रैगमेंट्स। These are the five steps of DNA replication. ये पांच steps हैं DNA replication के। Am I clear to all? तो आगे बोलता हूं मैं। फोकल साकी फ्रैगमेंट क्या है, ये दो मार्क का क्वेश्चन है, मैं पढ़ाता हूं, कंसेप्ट के एंड में आएगा। Any doubts? Any problem? No problem. Priti, Chaitra, Masira, Ekta, Sakina. Clear hai? No doubt. Now see, I hope you can able to hear me. इसका नीड कंसेप्ट मैंने यूट्यूब चैनल पर डाला है, सलीम बायो जोन अकेडमी। आप प्लीज वहां जाकर यू जस्ट सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड वॉच वीडियोज। आई एम गोइंग टू एड ऑल नीड लेवल, क्योंकि थोड़ा सा मैं ऊपर कर पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पर एक्सट्रीम नीड नहीं होता, एक टीचर से नहीं कवर होता, ठीक है? तो यहाँ पर मैं पीयूसी आपका कंसेप्ट पूरा क्लियर कर दूंगा। तो सर्च इन यूट्यूब में सर्च करो सलीम SALEEM, सलीम बायो जोन अकेडमी, और आपको चैनल मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है, स्पेशली टू अदर स्टूडेंट्स, प्रीति एकता, जस्ट ज्वाइन सी, मैंने पहले फर्स्ट टॉपिक का पूरा नोट्स यूट्यूब चैनल पर पूरे वीडियोस डाले हैं, ठीक है? लेट्स सी वन बाय वन। अनवाइंडिंग मतलब सेपरेट करना, मैं अभी कोई स्टार्ट करता हूं, वेट करो थोड़ा सा, ठीक है? लेट्स सी फर्स्ट स्टेप ऑफ द डीएनए। एक स्टेप तो कवर होता है आज, तो वी स्टार्ट विद फर्स्ट स्टेप। अच्छा, वन मोर थिंग, If you are not finding my YouTube channel, WhatsApp me on this number. ये मेरा नंबर है, WhatsApp करो, मैं आपको जो भी चाहिए, आपको whatever you need, I'll just send you. You can? So let's see, first one, that is unwinding of DNA. Unwinding of DNA. Let's see what happens. First, some parental DNA को देख। This is parental DNA strand. This strand comes with 5' and 3'. This is opposite direction. And these parental DNA strand, two strands of the DNA,
they are connected to each other by hydrogen bonds. ये हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े हुए हैं. The two strands of the DNA, they are connected to each other by hydrogen bonds. Is it visible to all? Is it visible? Is it visible to all? Yes, ठीक है. Now, unwinding का मतलब क्या है? Unwinding. Breaking these hydrogen bonds. Breaking these hydrogen bonds and separating the two strands. So breaking hydrogen bonds and separating the two DNA strands is called as unwinding of DNA. तो हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ो और उन दो डीएनए स्ट्रैंड्स को अलग करो, उसी को हम बोलते हैं अनवाइंडिंग ऑफ डीएनए. उस प्रॉब्लम में समझने में किसी ने मुझे पूछा था अभी अनवाइंडिंग का मतलब क्या. आई होप आई एम क्लियर. होप आई एम क्लियर. ठीक है. अच्छा, अब ये जो अनवाइंडिंग है, अनवाइंडिंग के लिए बहुत सारे एंजाइम्स काम में आते हैं. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंजाइम्स इन्वॉल्व इन अनवाइंडिंग. Which is also called as SSB, which is also called as helix destabilizing protein HDP. इसका और एक नाम है, मैं बताता हूं क्या है. तीसरा है टोपो आइसोमरेज. टोपो आइसोमरेज. और चौथा है काइरेज. चौथा है काइरेज. सो दीज आर the four enzymes involved in unwinding of DNA. Helix, helicase, single stranded binding protein SSB, या फिर helix destabilizing protein HDP. Then one more is topo isomerase kinase. कुछ doubts है तो पूछिए जल्दी से, quickly. कुछ डाउट्स है? नो डाउट्स. ठीक. अब होता क्या है नवी मैच, फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक रस्सी है, एक रोप है, ठीक है, आपके हाथ में एक रोप है. अब क्या करेगा, इट ब्रेक्स द हाइड्रोजन बॉन्ड्स. ये हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़ेगा और दोनों स्ट्रैंड को अलग करेगा. लेकिन कहां से? क्वेश्चन ये. नाउ सी,